मुझे गुब्बारे बेचने जाना होगा, वरना भूखे मरने की नौबत आ जाएगी। तू मुझे मत रोक बिटिया, मैं जल्दी आ जाऊंगी। इतना कहकर टुनटुनी चिड़िया गुब्बारे बेचने चली जाती है। चारों तरफ पानी ही पानी भरा हुआ था, ऊपर से बारिश भी हो रही थी। गुब्बारे ले लो गुब्बारे, रंग बिरंगे गुब्बारे ले लो, सुंदर सुंदर गोल गोल गुब्बारे ले लो। सुंदरी को भी अपनी घर की खिड़की से टुनटुनी को बारिश में गुब्बारे बेचते हुए देखती है तो कहती है, अरे टुनटुनी पगला गई हो क्या? इतनी तेज बारिश में गुब्बारे बेच रही हो, कौन खरीदने आएगा तुम्हारे गुब्बारे? क्या करूं भौजी, मेरी मजबूरी है, घर में राशन बिल्कुल भी नहीं बचा। पापी पेट को भरने के लिए चाहे आंधी हो या तूफान मुझे जाना ही पड़ेगा। वो फिर से आवाज लगाती है, गुब्बारे ले लो, गोल गोल रंग बिरंगे गुब्बारे ले लो। किसी तरह वो सड़क पर आती है, तभी एक कार आकर उसके पास रुकती है। अरे बहन, आज मेरी बेटी का जन्मदिन है, इतनी तेज बारिश में सारी दुकानें बंद हैं। आप ये सारे गुब्बारे मुझे दे दो और ये लो 500 रुपए। टुनटुनी 500 का नोट देखकर बहुत खुश होती है। वो उन रुपयों से खाने पीने का बहुत सारा सामान खरीदती है और वो घर की तरफ रवाना हो जाती है। और वो पानी में डूबने लगती है। उसके हाथ का थैला भी पानी में गिरकर बहने लगता है। अरे पकड़ो, कोई तो मेरे थैले को पकड़ो, इसमें खाने का सामान है, अब मेरी बच्ची क्या खाएगी? अरे ओ बहन, जल्दी से मेरा हाथ पकड़ लो, नहीं तो पानी में डूब जाओगी। नहीं भैया, मुझे अपनी परवाह नहीं, मुझे तो बस किसी हाल में इस थैले को बचाना है। टुनटुनी अपने थैले को पकड़ते पकड़ते काफी दूर निकल गई। 2 दिन बीत गए, टुनटुनी का कोई अता पता नहीं था। उधर सुनहरी चिड़िया का रो रो कर बुरा हाल था। मम्मा, मम्मा कहाँ हो? मुझे डर लग रहा है, मम्मा जल्दी घर आ जाओ। सुनहरी की रोने की आवाज सुनकर सुंदरी को भी उसे अपने घर ले जाती है। तभी तेज बारिश और तूफान से सुंदरी का घर गिर जाता है। अरे सब कुछ इस मनुष्य की वजह से हुआ है, ना ही मैं इसे अपने घर लेकर। बच्चियों को अपने घर में रंग करना था, जिससे उनका घर काफी ज्यादा सुंदर दिख सके। मीनू चिड़िया ने भी अपना घर बना लिया था, अब उसे भी अपने घर में रंग करना था। आज मुझे अपने घर में रंग करना है। आज मैं अपने घर में रंग कर कर उसे काफी ज्यादा सुंदर बना दूंगी। दूसरी तरफ कालू कौवा ने सभी पक्षियों के घरों को खराब करने की योजना बना ली होती है। आज सभी पक्षी अपने घरों में रंग करने वाले हैं और कल मिट्टू महाराज सभी पक्षियों के घरों को देखने आने वाले हैं। मैं बादल भैया के पास जाऊंगा और उनसे कहूंगा कि वो हमारे जंगल में आकर बारिश कर दें, ताकि सभी पक्षियों के घरों का रंग खराब हो जाए। मैं कल सुबह अपने घर को रंग कर दूंगा और जब दोपहर को मिट्टू महाराज सभी पक्षियों के घरों को देखने आएंगे तो उन्हें सबसे ज्यादा अच्छा घर मेरा लगेगा, क्योंकि सभी पक्षियों के घरों का रंग खराब हो चुका होगा और फिर कल वाला इनाम तो मैं ही जीतूंगा। फिर ये कहकर कालू कौवा बादलों के पास चला जाता है और वहीं सभी पक्षियों ने अपने घरों को रंग कर कर तैयार कर दिया होता है। मैंने अपने घर को एकदम तैयार कर दिया है। मैं
ने अब अपने घर को रंग भी कर दिया है। बस अब जल्दी से मिट्टू महाराज आकर मेरा घर देख लें और वो मुझे ही विजेता बना दें। बादल भैया, आप जल्दी से हमारे जंगल में चलकर बारिश कर दो। हमारे जंगल में काफी दिनों से बारिश नहीं हुई है, जिसकी वजह से हमारे जंगल में काफी ज्यादा पानी की समस्या हो गई है। इसलिए आप जल्दी से चलो। फिर वो दोनों बादल दूसरे जंगल में बारिश करने के लिए चले जाते हैं। सभी पक्षियों ने अपने घरों को रंग कर काफी ज्यादा सुंदर बना दिया है, लेकिन अब कुछ ही देर में बादल भैया आकर जंगल में बारिश कर देंगे। फिर सभी पक्षियों के घरों का रंग खराब हो जाएगा। कालू कौवे को इंतजार करते करते काफी ज्यादा रात हो जाती है, लेकिन वो बादल तो बारिश करने के लिए आता ही नहीं है। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। और हाँ दोस्तों, इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए। और हाँ दोस्तों, आज का सवाल ये है कि टुनटुनी चिड़िया का थैला पानी में कैसे गिरा था। अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को कर दो लाइक। और हाँ दोस्तों, घंटी बजाना ना भूलना ताकि नई वीडियो आपके फोन की स्क्रीन पर हो। मिलती हूँ मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।